जो सनातन है वो सत्य है, जीवित इतिहास है, सत्य घटनाओं का जीवित इतिहास है। भगवान श्री राम के 40 पूर्वजों के नाम एक बालक के माध्यम से सुनाते हैं, सुनिए। मैं आपको उनके 40 पूर्वजों के नाम बता सकता हूँ, जैसे कि 40 पूर्वजों के नाम याद है, बताइए। राम जी के पिताजी दशरथ जी, दशरथ जी के अज, अज के नाभाग, नाभाग के ययाति, ययाति के नहुष, नहुष के अमृषि, अमृषि के प्रशुशुक, प्रशुशुक के मरु, मरु के शीघ्रिक, शीघ्रिक के अग्निवर्ण, अग्निवर्ण के सुदर्शन, सुदर्शन के शंखण, शंखण के प्रवर्त, प्रवर्त के रघु, रघु के कुकुस्त, कुकुस्त के भागीरथ, भागीरथ के दिलीप, दिलीप के अंशुमन, अंशुमन के असमंज, असमंज के सगर, सगर के असित, असित के भरत, भरत के ध्रुवसंधि, ध्रुवसंधि के सुसंधि, सुसंधि के मानधाता, मानधाता के यमराज, यमराज के धुंधुमार, धुंधुमार के त्रिशंकु, त्रिशंकु के प्रतु, प्रतु के अरुण, प्रतु के अरण, अरण के बाण, बाण के विकुक्षि, विकुक्षि कुक्षि, कुक्षि के इक्ष्वाकु, इक्ष्वाकु के व्यवस्मनु, व्यवस्मनु के विवस्वान, विवस्वान के कश्यप, कश्यप के मारीच, मारीच के ब्रह्मा जी।